कोई तो बचाओ मेरे दोस्त की जान। अब इसकी जान सिर्फ नागमणि ही बचा सकती है। लेकिन बाबा नागमणि कहाँ मिलेगी? चलो मेरे साथ। ये देखो ये बोल रहा है बाबा जी, दे दे तू मुझे अपनी नागमणि। बचानी मुझे, बचानी है मुझे इसके दोस्त की जान। ठीक है ठीक है। ये नागमणि ये दे दी, ये है भाई नागमणि उठानी। बाबा ये नागमणि से मेरे दोस्त की जान बच जाएगी ना? हाँ, बच जाएगी। बाबा